तो अगर आप वाशरूम में टाइल्स लगा रहे हैं और आप मिक्सर का साइज़ करना चाहते हैं, आप सिंक की कटिंग कर रहे हैं और उसका जब आप चौरस सुराख लगा लेते हैं तो उसके किनारे बनाने में आपको मुश्किल हो रही है। आपने वैनिटीज़ बनाई हैं, आप वैनिटीज़ के अंदर उसका ड्रेन का सुराख बना रहे हैं, तो ये टूल आपके बहुत ही काम आने वाला है। हर जगह पे फिक्स आ जाता है। 25 mm, 35 mm, 45 mm में, इसमें 3 साइज़ों में ये अवेलेबल है। एक ही टूल आपके 3 जगह पर काम आ जाएगा और बेहतरीन कटिंग हो जाएगी।